पीता हूँ। जो चूमू प्याला सोचू होठ तेरे छू लिए है, मैं खुद में खुद ना इस कदर तू मेरी रूह लिए है याद तुमको पल वो लब से जब थे लब मिले, हर एक सिप में है वो याद जो सुकून लिए है। घूंघू चाय में मिठास वो तुम्हारी, जैसे मिट्टी की सुगंध को कुम्हारी, जैसे तुझको सामने से देखूं तो चढ़े ठीक वो ही चाय के रंग में खुमारी। या ये प्याला या तो मैं ही खुश नसीब हूँ, या तू बसी है इसमें है मेरे करीब तू, या ये रब का इशारा की है शरीक तू, या ये वही किस्सा रांझा मैं और हीर तू। है ये प्याला चाय का जो आधा हो लिया है, मैं दिल से सोचूं ये दिमाग प्यादा हो लिया है, पर अब भी तू बसी है खास है वजूद इस